शुक्र है मैं चलाने के आ गया तुझे मेरे फतवा लगाए तू गया ने देला पीछे नेरी आ गई हो गया काम उस्ताद अच्छा इतने हाँ लाल लाल क्यों होती है भला पिछों मिट्टी उड़ती आ रही है हाँ भाई अस्सलाम वालेकुम की हाल है ठीक हो साढ़े वाल चल रही है नेरी तो असी लाई हुई हैं ऐनक आई डोंट देखो भाई जान सही गल है ना तो तुम भी देखो ज़रा ओके हो गया अब भाई डबल आना है तो आ देखो नेरी चल रही है भाई खुरा मैं देखी इधर को देखना बेटे हाँ तो सूरज देखो बाकी गल्लां छड्डो सूरज भी ऐ लग रहा जिवें आसमान च नुक्ता लाया होवे हाय हाय हाँ भाई अज मेरी दाढ़ी लगती है ना थोनों किसी वर्गी देखो तो सिर भी चिट्टा चिट्टा जिहा लगता है मेरा पफ खराब हो जाता हमेशा आ गंजे बंदे मेरे नाल बैठे आ ना गल ना के बाद देखो ना पफ चेक करो आ गंजे हो और थोड़ी भैन दी गंजे हो तू नवाज शरीफ तो घट आ नवाज शरीफ मामा लगता आई एम खुद नवाज शरीफ बच्चा बच्चा नवाज शरीफ पाकिस्तान सारा नवाज शरीफ सिर ला के ठीक है ना तेरी अखा ऐनका मत आ गई होए तेरी ऐनक की पुठी हो गई उस्ताद हाँ फिर मेरी ऐनक इतों अद्धी हो गई इधर भी अद्धी का ठीक है ऐनक ठीक है मेरी तो कोई वीडियो हमारी तरफ नेरी चल रही है हमारे पीछे माहौल चेक करो क्या बात है नए नए मकान प्यारे हरे तो ये सामने देखो सूरज भरा सूरज इतना ही लग रहा है जिवें देखो ओ न्याणियो हाथ लाओ नेट चलूगा करो शेयर करेंगे शुक्र है मैं चलाने के आ गया तुझे मेरे फतवा लगाए तू गया ने देला पीछे नेरी आ गई मैं भजीया कहा मैं क्या नेरी आ गई दरवाजे दुरवाजे लो कहनी कितने है मैं क्या बाहर आ गया टेस्ला का फोन आया है नहीं तो तूफान नुमा